सर्दियों की ऋतु चल रही है और सर्दियां अपनी पराकाष्ठता पे है। ऐसे में सर्दी जुकाम बुखार इत्यादि हो जाना एक आम बात है। इसका मैं एक घरेलू इलाज बता रहा हूँ आपको, यदि अच्छा लगे तो आप भी कीजिए। 1 गिलास गर्म दूध का लीजिए और उसमें लगभग आधी चम्मच से लेकर 1 चम्मच हल्दी का पाउडर मिलाइए और चुटकी भर काली मिर्च इसमें मिलाइए। इसको अच्छी तरह घोलिए और पी जाइए। इससे सर्दी जुकाम, गले में खराश और कोई भी यदि गले में संक्रमण हो तो बहुत ही आता है।